हेलो एंड वेलकम टू ऑल द व्यूअर्स। आई एम डॉक्टर सचिन, साइकियाट्री फैकल्टी एट डैम्स, एंड टुडे आई हैव द प्लेजर एंड ऑनर ऑफ वेलकमिंग विद मी अ नीट पीजी टॉप रैंकर, रैंक 80, डॉक्टर सौम्या विजय। कॉन्ग्रेचुलेशन सौम्या एंड वेलकम टू द डैम स्टूडियो। थैंक यू सो मच सर। फर्स्ट ऑफ ऑल, हाउ आर यू फीलिंग सौम्या? आई एम फीलिंग वेरी गुड सर। रिजल्ट हैज बीन अनाउंस जस्ट आई थिंक 12 आवर्स बैक, एंड यस नाउ इट इज ग्रेजुअली सिंकिंग इन। हाँ यस, इट विल टेक सम मोर टाइम सर टू सम मोर सिंक टाइम, प्लीज टेल अस अबाउट योर सेल्फ सौम्या। इन। सर आई एम सौम्या कंगोनी, 2017 बैच। आई डिड माय यूजी फ्रॉम SN Medical College in Bagalkot, Karnataka, and I have started my journey with DAMS right from second year from the foundation batch, and it was a virtual satellite course, and then we shifted to online e-medicos, and then I have taken test and discussion with DAMS for my internship as well as post-internship year, and gave all the CBTs from DAMS, sir. So you have had a very long journey with DAMS, right from your Yes, second sir. MBBS, I think in 2019, Yes, sir. 19. 19, 20, 21, 22 and 23. You have spent more than 5 years with DAMS. Yes, sir. So let's Yes, sir. start from the beginning. In second MBBS, you started your preparation with the pre-foundation. Yes, That sir. is your first and second year MBBS subjects. You attended it over satellite. How was your experience with it? It was very good. Like all of us, all we had like 20 to 25 people, we became very close. We used to discuss things, and it had become like almost, and it was the first time like we learned to sit for 4 hours at a stretch. So that discipline is the one which carried on, that I could sit for 4 hours, and we used to discuss everything. It used to be like it used to be fun for us also. Okay, We used so when a student wants to start the preparation, they would like to ask you how important it is to start the preparation in second MBBS. Sir, I think it is very important because it builds like an appreciation. Like I don't know if you can retain it for that long, but especially like when coaching institutes like DAMS, they make the concept so clear that you start appreciating the subject and you feel like studying more and more. So because of that, especially like if academics are not being covered so properly in the colleges, it becomes like a level ground, a level playing field for everybody, irrespective of college, irrespective of their UG rank. So that plus like it gives you an MCQ mindset also, right? From second year, if you have an MCQ mindset, it helps a lot. One more question second year students ask: in second year, should they attend second MBBS subject or should they also attend first MBBS and something else? What is your advice to them? So first, because second year is so heavy, first you have to do all the second year subjects. And I think like first year subjects, usually we have a good grip on the first year subjects. So that can be done quite like in 2 weeks also. Like if you sit and take 2 weeks, you can complete all the first year subjects in second year only. But first we have to focus on second year subjects. So did you come make the notes of second MBBS subjects in the second year itself? Yes, sir. Yes, sir. I had handwritten notes for all the subjects, and I used to like read also for universities also. I've referred to those notes plus KDT and plus Robbins. Very good. Then continuing your journey in third MBBS, you said you shifted to eMedicos app. How was your experience in third MBBS? So it was really good because I had come back to Mumbai, and my brother was preparing for JEE, IIT JEE. So he said, "Didi, if you keep wasting your time full day, how can I study?" So I thought, okay, this is good opportunity. I'll study for 12 hours. For 1 week, it felt difficult. Then I became like used to it because they give breaks and even the teacher is teaching. It doesn't feel tiresome. So during that, in third year, I had finished all my subjects. Like I had my own handwritten notes for all the subjects, short subjects, first year subjects, everything. Okay, so your experience with the Medicos app in third year live classes. It was good, sir, very, because there was the live chat box, sir. Even like now we still talk to those people, and I have seen like those people even in the gray matter quiz, sir. Those people only used to come, and sometimes they used to be like second year students who were sitting for 12 hours, and we were in third year, so it used to be very motivating, sir. There are so many people I still remember, and like I keep talking to them once or twice, sir. Then in final MBBS, you focus more on your final MBBS preparation of your university Yes, sir. RGE batches.
आर जी ओ एच देन एस सर. इंटर्नशिप यू कंटिन्यूड फ्रॉम योर ओन मेडिकल कॉलेज बागलकोट यस सर, यस सर. एंड यू डोंट डिडंट गेट मच ऑफ टाइम इन इंटर्नशिप टू यू नो नो सर, बिकॉज ऑफ योर ड्यूटी शेड्यूल एटसेट्रा बट यस यू सर. स्टिल टोल्ड मी दैट यू परचेज टी एन डी टेस्ट इन ऑन दैट इंटर्नशिप क्वेश्चन, यस सर. बट डिड यू यूज इट सर ड्यूरिंग इंटर्नशिप ऑनेस्टली ऑनेस्टली नो सर, बिकॉज आई थिंक द कल्चर हैज बिकम सच दैट दैट एवरीबडी लाइक सेज दैट इंटर्नशिप इज फॉर चिलिंग. सो द पीजीज आल्सो वोंट लेट यू, लाइक दे उनके दिमाग में ही नहीं है कि बच्चा पढ़ रहा होगा, उनको लगता है बच्चा चिल कर रहा है, तो दे विल गिव यू लाइक ऐसा कोई भी छोटा मोटा काम सब थमा देते हैं कि नहीं तुम करो, तुम वैसे भी चिल कर रहे हो. तो फिर तभी मेरे को रियलाइज हुआ कि नहीं, मतलब अभी वैसे भी अगर तुमको पूरे टाइम रखा ही जा रहा है हॉस्पिटल में, तो मैं कुछ मतलब एक्चुअल हैवी वर्क ले लूँ. तो तब मैंने मतलब ऐसा हैवी डिपार्टमेंट्स जैसा न्यूरोलॉजी, न्यूरोसर्जी सर्जरी किया, ताकि मेरे को थोड़ा और क्लैरिटी मिले अपने फील्ड के लिए. वेरी गुड फिर जैसे इंटर्नशिप खत्म हुआ और आप पोस्ट इंटर्नशिप में आए तो कब से आपने ये डेडिकेटेड प्रॉपर प्रिपरेशन दोबारा स्टार्ट किया सर मई में मैं आ गई थी यहाँ पर, और मई से ही मैंने स्टार्ट कर दिया था टेस्ट एंड डिस्कशन का साइकिल जो है, वो उसको ज्वाइन कर दिया था सर. कैसे फॉलो किया आपने टीएनडी को इन पोस्ट इंटर्नशिप में सर टेस्ट एंड डिस्कशन का तो जैसे काफी एक हफ्ता दिया रहता है, और उसमें तो नोट्स भी सब प्रिपेयर्ड है, तो 2-3 दिन में नोट्स हो जाते हैं करके जो भी दे रखा है पोर्शन उसका. फिर क्वेश्चन बनाने हैं, पीवाईक्यू करने हैं, और मतलब मैं ट्राई भी करती थी कि ऐसा उसको कंपाइल करके भी रख दूं कि लास्ट का जो मंथ है उसमें पढ़ने जैसा हो जाए वो जो अपने नोट्स है वो. तो वो भी किए हैं काफी सब्जेक्ट्स के लिए, तो वो भी मुझे काफी हेल्प हुआ. टेस्ट एंड डिस्कशन के खुद के जो नोट्स होते हैं, जो क्वेश्चन होते हैं, उससे भी बहुत मतलब अप्रोच बनता है सही उससे. टेस्ट एंड डिस्कशन की क्लासेस आपने मैक्सिमम लाइव अटेंड किए कैसा एक्सपीरियंस था उसमें हाँ सर, सारे मतलब सारे मैंने लाइव ही किए, क्योंकि छूट जाता है तो फिर छूट ही जाता है, तो उसमें लाइव अटेंड करते थे, और थे बहुत सारे लोग जो मतलब पता चलता था कि ये भी बच्ची पढ़ रही है, तो फिर सब हम लोग टाइप करते थे आंसर, जैसे मैम पूछ रही हो, आप पूछ रहे हो, क्वेश्चन पूछ रहे हो, तो सब आंसर डालते थे. तो एक मोटिवेशन भी बना रहता था, मतलब जैसा हम अब अकेले हो गए थे मुंबई में, मेरे साथ मतलब मैं अकेली घर से ही प्रिपेयर कर रही थी, मगर टेस्ट एंड डिस्कशन के कारण ऐसा लगा नहीं कभी कि ऐसा आइसोलेटेड प्रिपरेशन चल रहा है. तो मई 2023 में टीएनडी चालू हुआ लगभग नवंबर तक चला होगा आपका अक्टूबर नवंबर यस सर, यस फिर सर, आपने नवंबर INICT दिया यस सर. तो रिवाइज कैसे किया टीएनडी खत्म होने के बाद सर रिवाइज तो ऐसा हुआ कि जैसा डीवीटी मतलब मैंने हैंड रिटन नोट्स थे ना, तो मेरे इमेजेस नहीं थे उतने, तो डीवीटी मेरे हो गया इमेजेस के लिए. और मतलब डीवीटी के साथ साथ मैंने तभी INI वाला जो वो होता था ना, कि INI पीवाईटी वाला PYT जो पीवाईक्यू का बा वो कर रखा था. और मैंने डीवीटी जो है ना, मतलब दीप्ति मैम ने एक बार माइंड मैप्स करके डीवीटी बनवाया था शायद लास्ट टू लास्ट ईयर वाला, तो वो कॉन्सेप्ट मेरे को बहुत अच्छा लग गया था, तो मैंने काफी वैसा ही करने की कोशिश कर दी थी हर हर सब्जेक्ट को, हर टॉपिक को, कि ऐसा एक माइंड मैप बना रहे, और वो हर जगह मतलब रूम में चिपका दिए थे, तो फिर उसका एक वो लग गया था, एक माइंड मैप सही से बन गया था उससे. ठीक है उसके बाद जैसे आपने डीबीटी अटेंड किया हाउ वाज योर एक्सपीरियंस विद डीबीटी सर वेरी गुड सर, लाइक मतलब जैसा हम लोग यूज टू है ना कि सारे प्रोफेसर्स ने हमें टीच किया है और वही अभी कंपाइल करके बता रहे हैं, और जैसे मैं थोड़ा स्ट्रगल करती हूँ रिवीजन के लिए कि मुझे समझ में नहीं आता कि कौन सा इम्पोर्टेंट है कौन सा नहीं है, और वो पीवाईक्यू वाले जो सेशंस होते हैं वो सब भी काफी हेल्प किए. और जैसा अब जब पोस्टपोन हुआ था मिनी टीएनडी, और तभी भी सारे सीबीटीज वगैरह भी दिए, वो भी बहुत हेल्प हुआ सर. आपने काफी सारी चीजें ही मेडिकोज ऐप पे यूज की हैं सीबीटी हाँ सर, भी मिनी टीएनडी भी हाँ सर. क्वेश्चन बैंक भी हाउ वाज योर ओवरऑल एक्सपीरियंस विद ऐप सर गुड सर, जैसा अपना क्वेश्चन बैंक वो वीडियो सॉल्यूशन वाला आ गया था ना, तो उसके बाद मतलब एकदम क्विक क्विक हो जाता था कि जो नहीं समझ में आ रहा है उसको तो 3x पे रख के देख लो वीडियो सॉल्यूशन, तो जल्दी भी हो जा रहा था सब. तो जैसे नवंबर के बाद जैसे सिलेबस खत्म होने के बाद डीबीटी होने के बाद का जर्नी बताइए आपका लास्ट 4-5 months वाला सर 4-5 मंथ्स में तो मेरे को अपने ना नोट्स ही बहुत कंफर्टेबल हो गए थे सर, जो मेरे मेन नोट्स है ना वो कंफर्टेबल हो गए थे, वो सारे फास्ट हो रहे थे डीवीटी से, तो मतलब क्योंकि उनको इतने बार देखा देखा हुआ था मैंने, तो वो कर रही थी और टेस्ट दे रही थी. सर टेस्ट तो मैंने लगभग 45 दिए हैं, और मतलब प्रॉपर ऐसा मैंने खुद का भी एक वो बना रखा था, जैसे दीप्ति मैम बोलती है ना रॉन्ग डायरी, वैसा मैंने खुद का भी एक ऐसा ग्राफ जैसा बना रखा था कि
इस बार कितने सिली मिस्टेक हुए, इस बार कितने इंफॉर्मेशन, जैसा आप बताते हो कि इंफॉर्मेशन कहाँ लैगिंग था, वो सब मैंने ऐसा एक ग्राफ बना रखा था जिस हिसाब से मेरे को समझ में आ रहा था कि अब मेरे को किस चीज पे फोकस करना है। और सीबीटी का एक्सपीरियंस कैसा था आपका? सीबीटी तो मतलब आई थिंक वही एक चीज है जो इतना रेप्लिकेट किया था एग्जाम को, तो मैंने सारे सीबीटी दिए हैं, INI वाले दिए हैं, जो अभी फिलहाल पोस्टपोन होने के बाद हुआ था वो भी दिए हैं। और मतलब क्योंकि वो टीचर्स ही बनाते हैं, हमारा फैकल्टी ही बनाता है, तो उसका काफी सिमिलर था। और जैसे इस साल का नीट का पेपर था थोड़ा अनयूजुअल था, इस साल का मतलब नीट का पेपर ऐसा PYQ टाइप कुछ नहीं लग रहा था वो, तो उसका एक सीबीटी बहुत हेल्प हुआ। और ये भी कि सीबीटी में कभी सेंटर दूर आ रहा है, कभी सेंटर पास में आ रहा है, कभी अच्छा नहीं है सेंटर, कभी अच्छा है, तो उस मतलब वो एक ये हो गया था, बॉडी ट्रेन हो गया था उसने कि ठीक है। इस बार के पेपर के बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? हाँ आपका सर, मॉर्निंग मॉर्निंग था, आफ्टरनून था? मेरा मॉर्निंग शिफ्ट था सर, और मॉर्निंग शिफ्ट में मतलब ऐसा इतना टॉपिक्स जो है ना, वो ऐसा नहीं डिफिकल्ट टॉपिक्स पूछ रखे हैं, मगर ऑप्शंस बहुत वियर्ड से लग रहे थे कि मतलब इतने पास में हैं, और कभी कभी तो समझ में नहीं आ रहा था कि पूछना क्या चाह रहे हैं। और जैसे USG बहुत सारे दे दिए थे, तो उस हिसाब से मतलब यूजुअल PY थोड़ा INI टाइप लग रहा था, और इमेजेस भी बहुत सारे थे, और बहुत सारा सर्जरी वाला इमेजेस था, तो डिफरेंट तो लगा। और ये सेशंस में भी हुआ ना, 5 सेशंस वाला, तो वैसे तो डिफरेंट लगा, मगर पुश किया लास्ट तक कि नहीं, खुद को पुश करना है। सब्जेक्ट वाइज रिप्रेजेंटेशन कैसा था इस नीट पीजी में? आपको कैसा लगा जैसा? सर्जरी OBG ज्यादा लग रहा था, और PSM जो है मतलब था, मगर ऐसा लग रहा था कि मतलब बना सकते हो तुम क्वेश्चन PSM वाले। और हमारे शिफ्ट में थोड़ा बायोकेम भी, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा था, मगर यूजुअल जितना होता है उससे ज्यादा लग रहा था। ओके, आपको क्या लगता है, अगर नीट PG 24 का पेपर देख के कोई 25 के पेपर की तैयारी अभी शुरू करना चाहे तो उसको कैसे पढ़ना चाहिए? सर अब तो पेपर देख के ऐसा लगता है कि आपको मेन नोट्स पे ही फोकस करना है, और कॉन्सेप्ट बनाने हैं, और बहुत क्वेश्चन बनाने हैं, मतलब बहुत MCQ सॉल्व करना है, MCQ से ज्यादा GT देना है, पूरा फुल पोर्शन टेस्ट जो देगा दे रहा है उससे यूज होएंगे लोग। ओके, एनी जनरल एडवाइस दैट यू वुड लाइक टू गिव टू एनी अंडर ग्रेजुएट, इंटर्न, पोस्ट इंटर्न हु इज वॉचिंग योर लेक्चर? सपोज आई विल फॉरवर्ड योर वीडियो टू योर जूनियर्स इन बागलकोट, एनी थिंग यू वॉन्ट टू से टू दिम? सर मेन इम्पॉर्टेंट डिसिप्लिन ही है, डिसिप्लिन परसिस्टेंसी है इम्पॉर्टेंट, कि तुम एक ऐसा ऑब्सेशन डेवलप करना है कि रोज मेरे को इतने घंटे डालने हैं, और मतलब वो रिवॉर्डिंग हो जाता है, मतलब आपने उतना डेडिकेशन से पढ़ाई किया, आपको समझ में आने लग गया टॉपिक, आपको लगेगा कि मैं और पढ़ते जाऊँ और पढ़ते जाऊँ। मगर मतलब ये डिसिप्लिन कब काम आता है, जब ऐसे ये एग्जाम ये पोस्टपोन कर रहे हैं, प्रीपोन कर रहे हैं, और हमारे इंडिया में भी ऐसे ऐसे घटनाएं हो रहे हैं, जैसे RG कर में हुआ, मतलब ये सब इतने डिसहार्टनिंग चीज है, इसमें तो मतलब समझ में नहीं आता है ब्रेन को कि क्या करना है। मगर इसमें तो मतलब सिर्फ यही कि मेरा ये रहता था कि मेरा स्ट्रीक मेंटेन रहता था कि मैंने 12 आवर्स किया कंप्लीट दिन का, तो वो स्ट्रीक होता था कंप्लीट, तो मेरे को वो स्ट्रीक नहीं तोड़ना था करके मैंने कितने सारे दिन किए हैं, कि मन भी नहीं कर रहा है, स्ट्रीक कंप्लीट करना है करके मेरे बहुत सारे दिन वेस्ट नहीं गए। ग्रेट, सो लास्ट थिंग बिफोर वी क्लोज दिस इंटरव्यू, एनी पर्सन इन पर्टिकुलर दैट यू वुड लाइक टू थैंक टुडे बिकॉज यू हैव अचीव्ड अ ग्रेट सक्सेस, सो एनी पर्सन दैट कम्स टू योर माइंड हु हैज बीन अ पार्ट ऑफ योर सक्सेस जर्नी? सर एक्चुअली माई ग्रैंड मदर सर, माई अज्जी, शी वॉज वेरी क्लोज टू मी, शी वॉज द वन हु वॉज स्टेइंग जस्ट अ आर अवे फ्रॉम माई कॉलेज, एंड शी आई डोंट नो हाउ लाइक इट फील्स लाइक शी प्लान्ड दिस, शी पास्ड अवे ऑन द 14th of August सर, लास्ट वीक सर, एंड इट फील्स लाइक शी जस्ट वेटेड दैट माई एग्जाम शुड गेट ओवर एंड नथिंग शुड अफेक्ट मी, सो इट आई वुड लाइक टू डेडिकेट दिस टू माई अज्जी बवरम्मा, एंड इवन माई अज्जा, माई ग्रैंड फादर, ही हैज बिन अ हाई स्कूल टीचर, एंड ही हैज लाइक ऑलवेज प्रिंसिपल, ही हैज ऑलवेज मोटिवेटेड मी, माई ब्रदर, माई एंटायर फैमिली फॉर अकेडमिक्स, एंड माई मदर सर, माई मदर लाइक आई डोंट थिंक आई कुड हैव फॉलोड एनी काइंड ऑफ शेड्यूल विदाउट माई मदर, शी वॉज माई बैकबोन, एंड ऑल्सो माई फादर एंड माई ब्रदर, लाइक दे डोंट गिव मी एनी प्रेशर एट ऑल, मतलब मेरे को है ही नहीं प्रेशर, मेरा सिर्फ काम पढ़ाई करना है, तो मेरे को कुछ है ही नहीं, टेंशन ही नहीं है इनके वजह से।
Great, great. You are blessed with a great family. Yes, I wish yes, you yes. best of luck for your future. We'll very soon meet in Delhi and discuss about the career counseling and options. I invite you to be a part of the career counseling session. Yes, Thank you yes, very sir. much. Okay, so Thank ma'am. you, sir. Bye-bye. Take care. Thank All you, the sir. best. Thank Bye. you so much, sir.